आज हम ऊपर आ चुके हैं और ये देखो बहुत अच्छी बारिश आई हुई है। ये इस टाइम की पहला मानसून है। अब हमारे देखो पेड़ पौधे भी बिल्कुल सूख चुके थे सारे। ये देखो मैं बारिश में जा नहीं सकती, मैं दूर से ही दिखा रही हूँ आपको। दिखाना एक बार। अब पेड़ पौधों में थोड़ी सी जान आएगी और फिर से हरे भरे हो जाएंगे। क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्मी हो चुकी थी कि पेड़ भी देखो एक पत्ते कैसे जले हुए हैं। ये देखो ऐसे सारे जितने भी हमने गमलों में पौधे लगाए हुए हैं वे सभी से उनका ये हाल हो चुका था। चलो मैं बारिश में आके दिखाई देती हूँ हमारे पेड़ों पौधों का क्या हाल हो चुका था। ये देखो गाइस बिल्कुल सूख चुके थे। देखो बिल्कुल सारे पेड़ अब पौधे ऐसे हो चुके थे। देखना बिल्कुल इतने अच्छे खिले हुए थे, इतने अच्छे हरे भरे हो रहे थे और अब तो ये बिल्कुल ही सूख के। और ये हमारे अमरूद का पेड़, ये मैंने भी लोग में भी दिखाया था। ये देखना इसमें इतने अमरूद लगे हुए थे सारे, तो देखो टूट के ऐसे सारे नीचे गिर चुके हैं और बिल्कुल ही सूख गया है इसके पत्ते। देखो लेकिन अब थोड़ा सा लग रहा है कि फिर से ये हरे भरे हो जाएंगे, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा थी। अब की बार बहुत ज़्यादा गर्मी थी। तो तब मैं बारिश से बाहर आ चुकी हूँ और ठंडा ठंडा मौसम बहुत अच्छा हो रहा है आज। सब अपनी छतों पे निकले हुए हैं।